हेलो फ्रेंड्स, मीनाज अरीना में आप सभी का स्वागत है। आज हम यहाँ पर इंडियन मसाला चाय बनाना सीखेंगे। यहाँ पर 2 कप चाय बनाने के लिए आइए देखते हैं किस किस सामान की ज़रूरत पड़ेगी। 1 कप पानी, 1 कप दूध, चाय पत्ती। मैं यहाँ पर अपनी चाय जैगरी पाउडर से बना रही हूँ, आप इसकी जगह चीनी ले सकते हैं। और क्योंकि मसाला चाय है तो मसाले के लिए 1 टुकड़ा अदरक, इलायची और लौंग, मसाला कूटने के लिए 1 बर्तन और चाय बनाने के लिए बर्तन और छानने के लिए छन्नी। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले 1 कप पानी बर्तन में डालेंगे। अब हम इस बर्तन को गैस जलाकर उस पर रखेंगे। आंच तेज ही रखेंगे ताकि पानी उबल जाए। इतना मसाला तैयार करते हैं। अदरक, इलायची और लौंग को हम डालकर अच्छे से कूट लेंगे। आप चाहें तो अदरक को ग्रेट भी कर सकते हैं। अब क्योंकि मुझे थोड़ा ज़्यादा जिंजर फ्लेवर पसंद है तो इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा अदरक लिया है। आप चाहें तो थोड़ा कम भी ले सकते हैं। मसाला बहुत अच्छे से कूटें। जितना अच्छा मसाला पिसेगा उतना ही अच्छा हमारा फ्लेवर आएगा। अब ये देखिए मसाला पिस गया है। अब हम इसे 1 चम्मच से निकाल लेंगे। और इसे उबलते हुए पानी में डाल देंगे। देखिए जैसे ही मसाला हमने पानी में डाला, पानी का रंग बदल गया। अब हम इसमें दूध भी डाल देंगे और इसे उबलने देंगे ताकि मसाले का फ्लेवर अच्छे से इसमें आ जाए। अब यहाँ पर मैंने क्योंकि लो फैट दूध लिया था इसीलिए मैंने बराबर मात्रा में दूध और पानी लिया है। आप चाहें तो 1.5 कप पानी और आधा कप दूध भी ले सकते हैं अगर आपका दूध फुल फैट है। अब दूध उबल गया है। 1 कप के हिसाब से 1/4 चम्मच चाय पत्ती। इस समय हम आंच सिम कर देंगे। 2 कप है तो 2 बार 1/4 चम्मच चाय पत्ती डालेंगे और आंच को सिम करके इसे अच्छे से उबलने देंगे ताकि दूध और पानी का कच्चापन चला जाए और चाय का एक बहुत अच्छा सा रंग आ जाए। इसे हम लगभग 1 मिनट तक उबलने देंगे या जैसा रंग आपको चाय का चाहिए तब तक इसे उबलने दें। अब इसमें मैं जैगरी पाउडर डालूंगी। 1 कप के हिसाब से 1 चम्मच। अगर आप चीनी से बना रहे हैं चाय तो आप 1 कप के हिसाब से 3/4 चम्मच चीनी लेंगे। अब ये उबल गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे उतार कर छान लेंगे। हाँ, ये मेरा यहाँ पर जैगरी पाउडर क्योंकि ऑर्गेनिक था तो मैंने इसे गैस पर रखे ही डाला है। अगर आपका ऑर्गेनिक नहीं है तो आप इसे गैस बंद करके फिर डालें ताकि आपकी चाय ना फटे। ये देखिए चाय का बहुत अच्छा सा रंग आया है। आपकी चाय सर्विंग के लिए तैयार है। तो बनाइए, पीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलिए कि आपको कैसी लगी। ऐसी ही और रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आती रहूंगी। उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपडेट्स के लिए बेल आइकन दबाइए और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। तब तक के लिए बाय बाय।